हेलो भाई, हम आ चुके एक और नया फ्रेश वीडियो के साथ। तो भाई आज हमने गेम आज कंटेंट गेमिंग का या कुछ भी चीज़ का नहीं है, आज अनबॉक्सिंग का इसमें न्यू गेमिंग फ़ोन। तो भाई हमने बाय किया है मार्केट से Redmi Note 9 Pro। तो भाई इसके मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, आपको स्पेसिफिकेशन बता दूँगा। तो भाई सबसे पहले मैंने ये लिया है 4GB प्लस 64GB रैम वाला वेरिएंट है। 4GB रैम है और 64GB इंटरनल है और 720G स्नैपड्रैगन है। देखो गाइस, Redmi Note 9 Pro आपको दिख ही रहा है स्क्रीन पे। गाइस मेड इन इंडिया एकदम, और 720G स्नैपड्रैगन है। 48 मेगापिक्सल का कैमरा है। 520 mAh की बैटरी है और फुल HD प्लस डिस्प्ले मिल जाएगा आपको। इसमें मैंने लिया गोल्ड वाला वेरिएंट है, गोल्ड वेरिएंट है गाइस। चलो फ़ोन की अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। इसमें कैमरा पूरा नहीं आ रहा, फ़ोन खुल जाएगा। MI का फ़ोन है। चलो इस बॉक्स के साइड में इस फर्स्ट में निकल जाता है ये इसमें निकल जाता है। इसको ओपन कर लेते हैं। पहले मैंने इसको फ़ोन को पहले एक बार खोला था, सेटअप कर दिया था पहले। इसमें मैं इस फर्स्ट अपन को मिल जाता है सिम कार्ड इजेक्टर। तो इस सिम इजेक्टर मिल गया अपन को, की टूल है। मैनुअल है। ये कोई देखता नहीं है बट कोई बात नहीं। चलो इसी साइड में रखते हैं। इससे कोई मैनुअल तो वैसे कोई पढ़ता ही नहीं है आजकल। और इसके साथ ही हमें ये कवर मिल जाता है। इसी के साथ हमें नॉर्मल सा कवर मिल जाता है, जो नॉर्मली हर फ़ोन के साथ मिल जाता है। अच्छा कवर है। ये जल्दी पीले पड़ जाते बट चलो इसे भी रखते हैं साइड में। वापस अंदर डाल देते हैं इसमें। चलो ये तो वापस अंदर डाल गया। साइड में अपना फ़ोन निकालते हैं। ये अपना फ़ोन में बहुत ही ये चीज़ ये देखो आपको दिख ही रहा है स्क्रीन पे। वैसे बहुत ही प्रीमियम लुक है फ़ोन का। इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का फ्रंट और मतलब बैक कैमरा मिल जाता है और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है सेल्फी। तो ये बताऊँगा, इसमें आपको टू नैनो सिम कार्ड मिल जाते हैं। 2 और SD कार्ड आप डाल सकते हो, SD कार्ड। और गाइस ये इसका इसके जो वॉल्यूम बटन है गाइस ये वाला, ये इसमें आपको फिंगरप्रिंट मिल जाता है। ये फिंगरप्रिंट है और ये गाइस वॉल्यूम ऊपर वॉल्यूम डाउन बटन। चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फ़ोन को गाइस मैंने पहले रीसेट कर रखा है। मैं नॉर्मली ओपन करूँगा फ़ोन को। इसको हो गया ओपन। खुल गया, इतना टाइम क्यों ले रहे हैं गाइस। खोल गया अपना फ़ोन। चलो इसे मैं ओपन कर लेते फटाक से। गाइस ये देख सकते हो, ये तो गूगल है यार। इसे छोड़ो यार, ये बाद में कर लूँगा मैं। गाइस ये देखो इसमें मैंने मतलब ऐप थे, बाकी मैंने थोड़े बहुत डिलीट कर दिए थे, कोई खास नहीं था। चलो गाइस प्रीमियम, बहुत प्रीमियम लुक। इसमें कैमरा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये चलो फ़ोन को भी साइड में रखते, लास्ट में देखेंगे एक बार। गाइस अब आते हैं इसके बॉक्स में क्या क्या मिल जाता है हमें। आ रहा ना, तो चार्जर भी जाता है। गाइस हमें 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है इधर। चार्जर ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और गाइस ये नॉर्मल टाइप सी केबल मिलती है हमें, टाइप सी है इसमें। तो चाहिए चार्जर इतना ही बॉक्स में, तो गाइस इतना ही कुछ मिलता है और कुछ नहीं मिलता ना। नहीं इतना ही गाइस। चलो बॉक्स में तो हमें इतना ही मिला है। गेम खेलने के लिए अगर आप फ़ोन ले रहे हो तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, होने वाला ही है।
गेमिंग फ़ोन है, मतलब 720। चलो ये सब हो गया। ये देखो गाइस बैक लुक देखो आप, इसका काफ़ी अच्छा लुक है। तो सब मैं साइड कर देता हूँ। चलो फ़ोन पे आ जाए गाइस, ये कुछ फ़ोन का लुक आपको मिल जाता है। कैमरा में आपको दिखा देता हूँ, डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। इस कैमरा क्वालिटी में आपको दिखा देता हूँ। इसमें गाइस देखो क्लियर आ रहा है एकदम फोटो। तो बट फ़ोटो खींचने वाला हूँ, फोटो लेने वाला तो नहीं हूँ, बट चलो अभी इसमें करते हैं। अब इसमें फिंगरप्रिंट ये सब क्लियर कर लो और चलो वही में तो मैंने भी नया लिया था, अभी ज़्यादा चलाना आता नहीं है मेरे को भी कुछ। ये वाला मेरे को पहले MI की मैंने कभी फ़ोन यूज़ नहीं की। कंट्रोल एंड शेयरिंग गई, लॉक स्क्रीन। हाँ गई लॉक स्क्रीन में चले जाते हैं। लॉक स्क्रीन पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। भाई अपन को फिंगरप्रिंट डालना है, पहले पासवर्ड अपन इसमें रख देते। पासवर्ड कोई पैटर्न नहीं रखता ना मेरे पास फ्यू। अपन इसमें पासवर्ड रख लेते हैं। नहीं यार पासवर्ड नहीं, पिन रख देते हैं। ठीक है मैंने इसमें पिन डाल दिए। ऐड अपन फिंगरप्रिंट ऐड कर लेते हैं। वही टाइम लगेगा भाई थोड़ा। फिंगरप्रिंट पे अपन इसमें टेस्ट कर लेंगे एक बार कैसा कितना टाइम लगता है। डन हो गया। अपन नॉर्मली फ़ोन को बंद कर दिए। अब अपन फिंगरप्रिंट गैस ओ भाई गैस फिंगरप्रिंट सेंसर इसका काफ़ी अच्छा है। हल्का अड़ोंगे जैसे नॉर्मली खुल जाएगा। पिन से भी ट्राई कर लेते हैं। देखो गाइस ये फ़ोन नॉर्मली लॉक हो गया। इसमें अपन को नाइट मोड है, बहुत सारे मोड मिल जाते हैं। प्रो वीडियो शॉर्ट वीडियो अपन आप सब बना सकते जो भी हो। चलो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक और और फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, लव यू एंड पीस। चलो गाइस मिलते हैं, अनबॉक्सिंग आज की इतनी करेंगे अपन। और गाइस चलो मिलते हैं एक और फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक बाय बाय, लव यू एंड